एक छोटा सा हाथी अपनी फैमिली से बारिश के मौसम में अलग हो गया और अब वो जंगल में अकेला था। उसका दिल टूट गया था। जंगल के अंदर सिर्फ अंधेरा था। उसे अपनी माँ की याद आई। कहने लगे, अब क्या होगा? तभी एक छोटा सा बंदर आया। बोला, दार मठ, मैं तुम्हें तुम्हारे फैमिली तक ले जाऊंगा। बंदर ने अपनी चालाकियों से जंगल को समझा और एक रास्ता दिखाया जो बेबी एलिफेंट को अपनी फैमिली तक ले गया। जंगल में किसी का साथ मिल जाए तो सब कुछ मुमकिन हो सकता है। अगर हम सब एक दूसरे की मदद करें तो रास्ते मिल ही जाते हैं।